हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं चंदा और आप सबका स्वागत है मेरे चैनल में। कैसे हो आप सब? आई होप आप लोग स्वस्थ होंगे और घर में सुरक्षित होंगे। तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं। आज मैं आपको एक बहुत ही इजी स्किन के लिए एक चीज़ बताने वाली, बहुत ही ज़्यादा इजी है, जो हम डेली यूज़ करते हैं, राइस। जी हाँ, जब आप चावल बनाओ या फिर अलग से भी आप देख सकते हो, तो देख सकते हो कुछ इस तरह से अच्छे से धो के इसको वॉश करके मैंने इसमें पानी डाल के गैस पे चढ़ा दिया है। एक प्लेट से ढक देंगे और फ्लेम को हाई कर लेंगे। और फिर इस स्टेज पे जाके जब ऐसे हो जाए, उबलने लग जाए, तब इसे प्लेट को हटा देना है और फ्लेम को लो कर लेना है। थोड़ा और पेशेंस रखिए, उसको और ज़्यादा ठीक होने देंगे। फिर उसके बाद हम इसे अप्लाई करेंगे अपने स्किन पे। उसके बाद जो इसका रिजल्ट आता है बहुत ही अच्छा, एक टोनर के रूप में काफ़ी अच्छा है। तो इस तरह से जब हो जाए चावल, तो तब किन्हें इसमें से पानी हम एक स्पून की हेल्प से दबा दबा के निकाल लेंगे। इस तरह से बस 1-2 स्पून निकालनी है और इसे आपको एक तुरंत नहीं लगाना है, 1 घंटा होने के बाद लगाना है, ताकि और ज़्यादा थिक हो जाएगा। और तुरंत लगाओगे तो बहुत ज़्यादा गर्म होता है, तो इसलिए गर्म नहीं लगाना है, ठंडा होने के बाद इसे लगाना है। और इसे इस फेस पे इस तरह से अप्लाई कर लेना है। आप चाहो तो 1-2 लेयर इसे रिपीट रिपीट करके लगा सकते हो, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है। और स्किन एकदम, इससे आपकी स्किन टाइट हो जाएंगी। अगर झुर्रियों की प्रॉब्लम है तो वो भी सॉल्व हो जाएंगी, स्किन में ग्लो आएगा, सॉफ्ट बनेगी आपकी स्किन। और बहुत ही अच्छा है, सबसे ज़रूरी झुर्रियाँ वो ख़त्म हो जाती है और आपकी स्किन को टाइट करेगा, आपकी स्किन में ग्लो लाएगा। इसे रोज़ आप टोनर के रूप में यूज़ कर सकते हो। अब 15 मिनट होने के बाद मैंने इसे वॉश कर लिया, आप ये देख सकते हो बहुत ही अच्छा ग्लो आता है। इसे ज़रूर ट्राई करना, आप डेली भी इसे यूज़ कर सकते हो। तो चलिए आज की वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं और प्लीज़ सब्सक्राइब एंड सपोर्ट।